फ्रेंड्स, डॉक्टर बी के हेल्थ मेरी टिप्स में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज बात करेंगे हम सर्दियों के मौसम में होने वाली सूखी खांसी, ड्राई कफ, कोल्ड और सोर थ्रोट के बारे में। जैसे गले का सूखना, सर्दी और सूखी खांसी के बारे में। तो ये दोस्तों, ये कोरेक्स डीएक्स कफ सिरप है। ये बहुत ही अच्छा बेहतरीन कफ सिरप है। आइए दोस्तों, इसके कंपोजिशन के बारे में जानते हैं। इसमें है दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनेरामीन मैलिएट। ये कफ सिरप फॉर्म में है। ये 100 ml के पैकिंग में आती है। दोस्तों, ये अल्कोहल फ्री है और दोस्तों ये कोडीन फ्री है। इसमें कोडीन की कोई भी मात्रा नहीं मिली हुई है। आप देख सकते हैं, ये फाइजर कंपनी की है और इसका पैकिंग बहुत ही अच्छा है। इसका एमआरपी है दोस्तों 120 रुपीज़ और ये हमारे मार्केट में आसानी से मिल जाती है। ये कफ सिरप दोस्तों सूखी खांसी, सर्दी और गले का सूखना, उसके लिए ये कफ सिरप बहुत ही बेहतरीन काम करती है खांसी में। ये दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें। थैंक यू।